बस करो यार राजने गए पल्ली छड़ दे ना उधर काल सटे आया अमान बड़ी वीडियो प्यारी बना रहे आजकल यार। अमान चलो इंजन काम छड़ के ना इंजेक्शन मोल्डिंग करवा गया भाई लौर गया फिर भाई। अच्छा हां ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਸੀ। हां ਸਹੀ ਸ਼ਬੀਰ ਹੁਣ ਸਗੀਰ ਹੁਣੇ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਐਵਰੇਜ ਆ? एवरेज लीटर मन पी रही है 1 ਲੀਟਰ ਚ 1 ਮਣ। शुरू ना तो बड़ा तंग किया चौधरी बड़ा तंग किया ना शुरू लो। ਅੱਛਾ ये जी इंजन का ऑटोमाइजर गर्म हो रहा है। इंजन स्टार्टिंग के लिए बस तैयार है। ਉਹ ਕਿਤੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। हां ऐसे करो गल गाना मचिया भी है ना केरी सुट्टा का जगह सोनी बन जाएगी। जनाब ये इंजन 22 हार्स पावर का ते पारस कंपनी का इंजन है 275 RPM है। वेरी गुड खिंच दो कम नू भाई जवानो खिंच दो हफ साहब जोर लवाना जरा ढिला नहीं काम रखना। वेरी गुड दोस्त गेड़ा हाथ दा लवाई यार आई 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 यार जोर ना जरा आ लो नहीं स्टार्ट होना उतरी जो होया ना सीधी कर देनी है एनो एंड करना। हां चलो मैं कहां अरे बिस्सी हट मार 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 हो जा स्टार्ट भाई छड़ ओए छड़ बस करो यार राजने गए Thank you.